आज तक आपने कारों को रोडों पर चलते देखा होगा। सोचिए, अगर किसी रेलवे ट्रैक पर अचानक एक एसयूवी दौड़ने लगे तो क्या? तेलंगाना के शंकरपल्ली रेलवे ट्रैक पर बुधवार सुबह कुछ ऐसा ही हुआ जब एक महिला ने अपनी क्या सोनेट कार को 8 किलोमीटर तक रेलवे ट्रैक पर दौड़ा दिया। कार ट्रैक पर दौड़ती रही, ट्रेनें रोक दी गईं, स्टेशन पर अफरा तफरी मच गई। करीब 45 मिनट तक रेलवे सेवाएं ठप रहीं। 34 साल की महिला लखनऊ की रहने वाली थी। नौकरी चली गई थी, तलाक हो चुका था और मानसिक तनाव से गुजर रही थी। सुबह थाने भी गई थी आत्महत्या की बात करने, फिर अचानक ट्रैक पर कार लेकर दौड़ पड़ी। रेलवे कर्मचारियों ने ट्रैक बदलकर कार को फंसाया और किसी तरह महिला को उतारा। मामला रेलवे एक्ट और आईपीसी की कई धाराओं में दर्ज हो चुका है। ये हादसा एक बड़ा सवाल छोड़ गया है, मानसिक स्वास्थ्य और रेलवे सुरक्षा दोनों पर। जरूरत है वक्त रहते मदद की। ऐसी और रियल खबरों को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Hey, Apple!